मध्य प्रदेश में भारी बारिश का अलर्ट मौसम विभाग ने जारी किया है। एमपी में अगले 4 दिन तक भारी बारिश का दौर रहेगा। मौसम विभाग ने आज फिर बारिश का अलर्ट जारी किया है। राजगढ़, रायसेन, हरदा, बैतूल, बालाघाट में तेज बारिश का अलर्ट है। भोपाल, इंदौर, ग्वालियर, जबलपुर, उज्जैन समेत कई जिलों में बारिश होगी। आंधी या गरज चमक की संभावना है। ट्रफ लाइन, साइक्लोनिक सर्कुलेशन सिस्टम और वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की एक्टिविटीज के चलते बारिश का अलर्ट मध्य प्रदेश में अगले 4 दिन के लिए जारी किया गया है।